أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيئا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي الأمر واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين آج سيدنا موسى علیہ السلام کی زندگی پہ جو سیریز ہم نے اسٹارٹ کی ہے اس کا چوتھا لیکچر ہے اور انشاءاللہ آج سے ہم قرآن کی آیتیں پڑھنا شروع کریں گے جو موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے ہیں. اس سے پہلے کہ میں ترجمے اور مفہوم میں جاؤں ان آیتوں کو جو میں نے ابھی پڑھی ہے, میں ذرا آپ کے سامنے ایک خاکہ رکھنا چاہتا ہوں کہ اب یہ جو اسٹڈی ہے ہماری وہ کیسے آگے بڑھے گی. چونکہ پہلا تین درس جو ہے جو آپ لوگ ریگولر اٹینڈ کر رہے ہیں جو آپ میں سے وہ جانتے ہیں کہ وہ انٹروڈکشن تھا, گویا کہ موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے کسی واقعے پہ تبصرہ ابھی تک نہیں ہوا ہے, بلکہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بلکہ اس سے بھی پہلے جو صورتحال تھی بنی اسرائیل کی وہاں سے ہم آج شروع کریں گے بات کو. لیکن اس سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے ایک پورا خاکہ رکھ دیا کہ قرآن جو ہے وہ کسی واقعے کو کسی قصے کو بیان کرتا ہے تو اس کے پیچھے مقصد کیا ہوتا ہے, پھر آرٹسٹک نیریٹو جو ہوتا ہے قرآن کا وہ کس طریقے کا ہوتا ہے, یعنی قرآن کسی قصص کو بیان کر رہا ہے تو اس کا انداز کیا ہوتا ہے, اس کے پیچھے کا مقصد کیا ہوتا ہے. پھر ہم نے یہ بھی بیان کیا کہ ہسٹوریکل واقعات کی تصویر کشی جو قرآن کرتا ہے اور جو ہسٹری میں ہم پڑھتے ہیں اس میں بڑی ایک یعنی بہت ڈفرینٹ انداز ہے. اسی لیے اگر اسٹوڈنٹ آف ہسٹری قرآن کو اپروچ کرتا ہے ہسٹوریکل انڈرسٹینڈنگ کے لیے تو تھوڑا سا اسے چیزیں جو ہے وہ اس طریقے سے محسوس نہیں ہوں گی جس طریقے سے وہ تاریخ کی کتابوں میں پڑھتا آیا ہے. کیونکہ ہر انسان جس فیلڈ میں اسٹڈی کرتا ہے وہ ایک خاص پیٹرن پہ اسٹڈی کرنے کا عادی ہو جاتا ہے, جب اس کو وہ پیٹرن نہیں ملتا تو اس سے اپنے آپ کو غیر مانوس محسوس کرتا ہے نا. تو قرآن کا جو ہسٹری بیان کرنے کا طریقہ ہے وہ عام ہسٹوریکل نیریٹو سے بالکل الگ ہے. اس پہ آج ذرا ہم تفصیلی روشنی بھی ڈالیں گے, وہ ایک پرٹیکولر ورڈ کو ہم ڈسکرائب کریں گے انشاءاللہ. جو آیتیں ہم نے آج پڑھی ہیں ان میں سے ایک پہلی آیت کے اندر وہ ورڈ آتا ہے تو وہ انشاءاللہ اس کو ڈسکرائب کرنے کے دوران میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھوں گا جس سے آپ پہ یہ بات واضح ہوگی کہ قرآن کا آرٹسٹک نیریٹو جو ہے ہسٹوریکل نیریٹو جو ہے وہ کیسے ڈفرینٹ ہوتا ہے نارمل نیریشن سے. بہرحال اس پہ تھوڑی ہم نے روشنی ڈالی تھی. پھر خصوصی یعنی یہ ساری باتیں جو تھیں وہ عمومی تھیں, پہلے دوسرے درس میں پہلے اور دوسرے درس کے آدھے حصے تک یہ ساری باتیں ہوئی تھیں. بعد کا جو ڈیڑھ درس ہے یعنی پہلے ڈیڑھ درس میں یہ ساری باتیں ہوئیں, اگلا جو ون اینڈ ہاف لیکچر ہے وہ اس بات پہ گیا تھا کہ یعنی بنی اسرائیل کی تاریخی حیثیت کیا تھی موسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے سے پہلے, اور ان کا کنیکشن جو ابراہیم علیہ السلام سے ہے, اسماعیل علیہ السلام سے, اسحاق علیہ السلام سے, یعقوب علیہ السلام سے, اور سیدنا یوسف علیہ السلام سے جو کنیکشن ہے تاریخی اعتبار سے, اس پہ بھی ہم نے آپ کے سامنے روشنی ڈالی. پھر ہم نے یہ بتایا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کا کیا کنیکشن ان لوگوں سے ہے, تاکہ ایک آپ کے سامنے ایک ذرا سیکوینس میں انبیاء علیہ السلام کی تاریخ جو ہے آپ کے ذہن میں رہ جائے, بہت ساری باتیں سمجھنے میں اس سے آسانی ہوتی ہے. پھر ہم نے یہ بتایا تھا کہ بنی اسرائیل کا ہی تذکرہ قرآن مجید میں اتنی تفصیل کے ساتھ کیوں ہے اور دوسرے انبیاء علیہ السلام کا تذکرہ کہیں کلوز بھی نہیں آتا, یہاں تک کہ جو تھرڈ بیان کیا گیا جن نبی کو سب سے زیادہ قرآن کے اندر وہ ابراہیم علیہ السلام, اور ان کا بھی تذکرہ ان ٹرمز آف والیوم جو ہے وہ کہیں کلوز بھی نہیں آتا موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کمپیئر کر کے دیکھا جائے تو اس کی بھی آٹھ یعنی موٹی موٹی وجوہات آپ کے سامنے ہم نے رکھی تھی کیا وجہ ہے جن کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ اتنے تفصیل سے آتا. پھر ہم نے ان میں ایک کئی پہلو پہ زور دیا تھا, ایک پہلو یہ بھی تھا کہ انٹلیکچوئل چیلنج جو تھا اسلام کے سامنے سب سے زیادہ وہ یہود کی طرف سے تھا دوران نزول قرآن, اور ہر زمانے میں انٹلیکچوئل چیلنجز جو ہیں قرآن کے سامنے اسلام کے سامنے جو آتے ہیں وہ کس مختلف نوعیت کے ہوتے ہیں وہ بھی ہم نے بیان کیا تھا آپ کے سامنے. اور اس یعنی انٹلیکچوئل چیلنجز کے ٹرمز میں ہم نے آپ کے سامنے دو مشہور شخصیات اسلامی تاریخ میں مشہور شخصیات میں سے ایک دو جو شخصیت ہیں ان کا ذکر بھی کیا تھا. ایک یعنی جس کو سمجھ لیجیے کہ اسلامی فلسفی اور اسلامی
इंटेलेक्चुअल सुपीरियॉरिटी को अपने ज़माने में बरसरे आम लाने और डंके की चोट पे उसको मजबूत तरीके से सामने रखने में सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा नाम जो आता है वो इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह का, फिर उनके बाद जो नाम है सबसे बड़ा वो इमाम इब्न तैमिया का, जो अपने अपने ज़माने में बड़े मशहूर वो रहे हैं। इन सारी बात के बाद आज, यानी और भी कई पहलू थे जिनको हमने बयान किया था, अब हम इंशाअल्लाह आज कुरान की आयात से मूसा अलैहिस्सलाम के ज़िंदगी की शुरुआती वाक़यात की तरफ रोशनी डालेंगे इंशाअल्लाह। इस बात को शुरू करने से पहले और जो आयत हमने पढ़ी है उसको बयान करने से पहले चंद और बातें आपके सामने रख दूँ, जो जिस समझ लीजिए कोर्स ऑफ स्टडी पे हमारी ये सीरीज आगे बढ़ेगी वो आपके सामने रख दूँ, कि हम सबसे ज़्यादा अभी फोकस करेंगे शुरुआती स्टडी में सूरह कसस के ऊपर। गोया कि सूरह कसस में जो मूसा अलैहिस्सलाम की शुरुआती ज़िंदगी है उस पर जो तफसीली रोशनी डाली गई है वैसे किसी दूसरी सूरत में नहीं डाली गई। तो सूरह कसस की पहली 44 या 45 आयतें हम पढ़ेंगे। सूरह कसस की इन 44-45 आयात को भी हम तमाम की तमाम आयतों को नहीं पढ़ेंगे, बल्कि यानी इनका एक बहुत बड़ा हिस्सा पढ़ेंगे। बीच में जहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम की को नबी अल्लाह ताला ने बनाया है उस वाक्य को जो सूरह कसस में बयान किया गया है वो तो हम पढ़ेंगे, साथ में सूरह ताहा में एक बड़ा अच्छा नरेशन अल्लाह ताला ने किया है कि मूसा अलैहिस्सलाम को जो नबूवत मिली है उस वक्त जो मुकालमा हुआ है अल्लाह ताला और मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान जो कलाम हुआ है उस पर सूरह ताहा ने अच्छी रोशनी डाली है। तो वहाँ से हम सूरह ताहा की 10-12 आयतें तकरीबन पढ़ेंगे। इस पूरे पोर्शन को पढ़ने के बाद हम इंशाल्लाह सूरह एराफ में आयत नंबर 103 ऑनवर्ड्स पढ़ेंगे टिल 150 आयतें। वहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम की फिरौन से आज़ादी के बाद का जो मामला है उस पर काफ़ी तफसीली रोशनी डाली गई है, और जो फिरौन से कशाकश हुई है, मूसा अलैहिस्सलाम की डिबेट हुई है, उसके भी कई इंटेलेक्चुअल पहलू हैं और कई समझ लीजिए कि विजडम के पॉइंट्स हैं एक मुसलमानों के लिए, वो वहाँ से हम सूरह एराफ से पढ़ेंगे। और फिर मुख्तलिफ जगहों से कुरान की 15 आयतें और पढ़ेंगे। इस एतबार से हमारे सामने हमारे जहन में तकरीबन 110 से 115 आयतें इस पूरी सीरीज़ के अंदर हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, जो वॉल्यूम के अतबार से वही होती हैं जो सूरह यूसुफ में हम पढ़ के आए। ये शॉर्ट इंट्रोडक्शन था इस पूरे सीरीज़ के ताल्लुक से। वक्तन फवक्तन जो चीज़ें मेरे सामने आती जाएंगी मैं आपके सामने रखता जाऊँगा इंशाअल्लाह। अब वापस से मैं उस आयत पे आता हूँ जो आज हमने पढ़ी है, और इंशाअल्लाह ये कोर्स को आगे हम बढ़ाते हैं स्टडी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون। अब हम आपके सामने तिलावत करते हैं, نتلو عليك आप पे हम तिलावत करते हैं, من نبأ موسى وفرعون موسى اور فرعون کے واقعے موسى اور فرعون کی جو خبر ہے اس کے تعلق سے, بالحق حق کے ساتھ, لقوم يؤمنون ایسے قوم کے لیے جو ایمان رکھتی ہے। इसमें चंद जो वर्ड्स अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किए हैं उस पर हम गौर करेंगे। एक बात आप अपने जहन में बिल्कुल वाजा रख लें कि एक कोई बहुत अच्छा खतीब होता है, कोई बलीग खुतबा देने वाला होता है, गहरे फहम वाला इंसान होता है, वो जो वर्ड इस्तेमाल करता है वो बड़ा सोच समझ के इस्तेमाल करता है। उसका ज़रिए इस्तेमाल किया गया कोई भी वर्ड जो होता है वो रिडंडेंट नहीं होता, फालतू नहीं होता, है ना। तो तमाम बली खुतबा देने वालों से बढ़ के अल्लाह ताला की ज़ात, तमाम इल्म वालों से बढ़ के और हिकमत वालों से बढ़ के अल्लाह ताला की ज़ात, जब कोई लफ्ज़ चुनती है कुरान के अंदर, अल्लाह ताला कोई चुनता है किसी लफ्ज़ को बयान करने के लिए, किसी सिचुएशन को डिस्क्राइब करने के लिए, तो उस लफ्ज़ के पीछे एक अपनी हिस्ट्री होती है, उसके पीछे एक मानवियत होती है, एक अहमियत होती है। अल्लाह ताला यूं ही नहीं कोई सा भी जो है वो अरबी का वर्ड उठा के यूज़ कर लेता, नहीं, कोई भी वर्ड इस्तेमाल करता अल्लाह ताला तो उसके पीछे हिकमत होती है। तो यहाँ पे चंद वर्ड हैं जिनको इंशाल्लाह हम समझेंगे। अल्लाह ताला ने कहा कि हम आपके सामने बयान करते हैं मूसा और फिरौन के वाकयात को हक के साथ, बिल हक, हक के साथ। ये हक के साथ बयान करने का क्या मतलब है? आम तौर पे हम देखते हैं कुरान के अंदर जो भी वाकयात बयान किए जाते हैं उसमें ये वर्ड इस्तेमाल होता है, बिल हक, हक के साथ। इसको ज़रा समझें, इस वर्ड को समझें, अल्लाह ताला यहाँ कौन सा मीनिंग कन्वे करना चाह रहा है उसको भी ज़रा समझ लें इंशाल्लाह। ये चंद अहम बातें हैं जो मैं सूरह यूसुफ के दर्स में भी आपके सामने रखता था, कि ये चंद चीज़ें हैं जो कुरान फहमी में आपके लिए बड़े आसानी पैदा करेंगी। अगर आप जैसे मुबीन वर्ड है उस पर हमने बड़ी तफसीली गुफ्तगू की थी सूरह यूसुफ के अंदर, तो अगर आप इन वर्ड्स के का जो डिस्क्रिप्शन यहाँ होता है उसके 10-15-20% बातें भी याद रखें इंशाल्लाह, तो कुरान फहमी के बहुत सारे दरवाजे आप पे खुल जाएंगे। तो मैं चाहता हूँ कि इन्हीं वर्ड्स के ज़रिए आपको एक जेनरिक सेंस दे दूँ कुरान का, ताकि इंशाल्लाह दूसरी सूरतें जो आप खुद से पढ़ें या खुद से तफसीरें पढ़ें तो इंशाल्लाह बहुत सारे चीज़ों को समझने में आसानी हो। तो बिल हक जो अल्लाह ताला इस्तेमाल करता है किसी भी स्टोरी के सामने उसका क्या मतलब होता है?
इस बात को समझने के लिए एक एक अपने जहन को थोड़ी वसात दीजिए और मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ उस पर गौर कीजिए ज़रा। कोई भी वाक्य आपके सामने होता है, कोई भी इंसिडेंट आपकी ज़िंदगी में होता है, या आप किसी भी इंसिडेंट को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं दुनिया के अंदर, किसी भी स्टोरी को आप अपने सामने होता हुआ देख रहे होते हैं, तो आप जब उसको डिस्क्राइब करते हैं अपने तहीं, आप बिल्कुल ट्रूथफुल होके, सच्चे होके और अपने दानिश में बिल्कुल जो आपने देखा उसको एज इट इज़ बयान करने की भी कोशिश करते हैं, यानी आपके सामने जो भी वाक़यात रूनमा हो रहे हैं उनको सही तरीके से बयान करने की अगर आप कोशिश करते हैं, तो हकीकत में आप वाक़यात की पूरी तफसील से वाकिफ़ नहीं हैं। इसलिए आप जो बयान करते हैं वो एक पर्सपेक्टिव होता है। आपके सामने कोई भी इंसिडेंट हुआ, मिसाल के तौर पर एक कार आई, उसने एक मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी, तो आपने जब इस वाक़े को ऑब्जर्व करा, तो आप जब इस वाक़े को नैरेट करेंगे तो आप इस पूरे इंसिडेंट के सिर्फ इसी पहलू से चूंकि वाकिफ़ हैं, तो आप जब इस इंसिडेंट को नैरेट कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सच भी बोलेंगे तो भी वाकयात की पूरी तस्वीर जो आप पेश नहीं कर सकते। यानी कोई भी हिस्टोरिकल इंसिडेंट होता है और कोई शख्स कितना भी ज्यादा इल्मी दकाकियत रखने वाला हो, कितनी भी गहरा इल्म रखने वाला हो, जब वो किसी चीज को भी नैरेट करता है तो ही इज एक्चुअली नैरेटिंग अ पर्सपेक्टिव, अ पॉइंट ऑफ व्यू, है ना। इस बात को जरा समझें, इस बात में गहराई है जरा। कोई भी हिस्ट्री के अंदर नरेशन, कोई भी हिस्ट्री हिस्टोरिकल वाक़या हुआ, कहीं हुकूमत की तब्दीली हुई, कहीं कोई जंग हुई, उसको जब तारीख़दां बयान करता है ना, तो तारीख़दां उसको बयान करने के वक्त चूंकि एक लिमिटेड इल्म रखता है, कोई भी इंसान आलिमुल गैब नहीं हो सकता, कोई भी इंसान तमाम वाक़या तमाम हकायक से वाकिफ नहीं हो सकता, लिहाजा जब वो किसी वाक़े को बयान करता है तो उसके उसी पहलू को बयान करता है जो ज़ाहिर होती है। मिसाल के तौर पर देख लीजिए, सूरह यूसुफ आप में से बहुत से लोग जानते होंगे बेसिक तौर पे। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब कुएं के अंदर बैठे हुए हैं और यानी वो बेयारो मददगार हैं, उनके पास खाने को कुछ नहीं है, उनकी मदद को कुछ कुछ नहीं है, बिल्कुल तन्हा हैं, तो अगर एक तारीख़दान इस वाक़े को नोट कर रहा होगा, एक हिस्टोरियन इस वाक़े को नोट करेगा, तो वो यही बयान करेगा कि एक बच्चा है, बड़ा कमज़ोर है और उस पर बहुत जुल्म हुआ है और कुएं के अंदर वो बैठा हुआ है, उसकी कोई मदद करने वाला नहीं है। गोया कि ये वाकया अपने आप में जब एक इंसान नैरेट कर रहा है तो एक नेगेटिव कॉनोटेशन के साथ नैरेट करेगा, एक तकलीफ के साथ नैरेट करेगा, है ना, इसके साथ एक नेगेटिव न्यूज़ अटैच्ड होगी। अल्लाह ताला जब इसी वाक़े को नैरेट करता है कुरान के अंदर, तो चूंकि अल्लाह ताला पे फ्यूचर भी वाज़ह है, प्रेजेंट भी वाज़ह है, पास्ट भी वाज़ह है, लिहाजा अल्लाह ताला किसी एक हिस्टोरिकल इंसिडेंट को सोलो और इंडिविजुअली बयान नहीं करता, बल्कि उस हिस्टोरिकल इंसिडेंट से फ्यूचर में जो तब्दीलियां होने वाली हैं, फ्यूचर में जो असरात पड़ने वाले हैं, उनसे भी अल्लाह ताला वाकिफ है। इंसान अपनी इल्मी एतबार से कितने ही ऊंचे मुकाम पे पहुंच जाए, इंसान फ्यूचर से वाकिफ नहीं होता। किसी भी वाक़े से होने वाले जो दुनिया के अंदर असरात हैं फ्यूचर में, उससे वाकिफ नहीं होता। तो इंसान वाक़े को उसके फेस वैल्यू पे जो जो बज़ाहिर दिख रहा है, वो वाक़या जिस तरफ मुड़ता हुआ दिख रहा है, उसको वैसे ही नैरेट कर पाता है। अल्लाह ताला इसके बरक्स जो है, अल्लाह ताला पे तमाम जमान तमाम मकान मुनकशिफ हैं, अल्लाह ताला तमाम मामलात की तदबीर करने वाला है। लिहाजा कोई यानी हमारे एतबार से कोई बहुत ही तकलीफ दे सिचुएशन भी है, कोई बहुत ही बुरी सिचुएशन भी है, बहुत ही डिफीटिंग सिचुएशन भी है, अल्लाह ताला अगर इस बात को जानता है कि इस डिफीटिंग सिचुएशन के जरिए, इस प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन के जरिए, इस तकलीफ दे सिचुएशन के जरिए फ्यूचर में कोई तब्दीली होने वाली है जो कि इस नुकसान से ज्यादा फायदेमंद है, तो अल्लाह ताला उस नुकसानदेह सिचुएशन को भी बहुत पॉजिटिव लाइट में बयान करता है। और इसी का मतलब होता है बिलहक। किसी भी चीज़ को बिलहक का मतलब ये होता है कि तमाम उसके असरात जो फ्यूचर में होने वाले हैं उसको कंसीडर करके उस वाक़े को बयान किया जाए। इस एतबार से कोई भी इंसान अपनी तमाम इल्मी सलाहियत के बावजूद और तमाम जहनी क़ुव्वतों के बावजूद कभी भी किसी वाक़े को बिलहक कमा हक कहू बयान नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि आप जो जाहिर से देख रहे हैं उसके फ्यूचर में क्या असरात हैं आप उससे नहीं वाकिफ हैं। मिसाल के तौर पे कोई जालिम बादशाह है, उसने अवाम के ऊपर बड़ा जुल्म किया हुआ है, अवाम में से कुछ लोग उठते हैं उसकी मुखालफत करने लगते हैं, उस मुखालफत के नतीजे में ये होता है कि बादशाह जो है अपनी कुव्वत के जरिए उस रिवोल्ट को कुचल देता है। एक सेकेंड रुकिएगा, मैं मिसाल दे रहा हूँ आपके सामने। तो बादशाह उस रिवोल्ट को कुचल देता है, जालिम बादशाह है, उसने कुचल दिया। इसके नतीजे में क्या हुआ? कई लोग कैद हो गए, कई लोगों का खून बह गया। तो एक तारीख़दान जब इस वाक़े को बयान करेगा तो वो उसको इस तरीके से बयान करेगा कि इस रिवोल्ट के ज़रिए इतने लोगों का खून बह गया, है ना, और इतने लोगों को ये नुकसान हो गया।
और बादशाह का जुल्म सितम और बादशाह का रिप्रेशन और बढ़ गया। लेकिन हो सकता है फ्यूचर में इसी छोटे से रेवोल्यूशन के जरिए, छोटे से रिवॉल्ट के जरिए ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग उठें और फिर उस जुल्म सितम के मुकाबला करें और बादशाह को तख्ते पर से हटा के किसी आदिल शख्स को उसकी मुकाम पर बैठा लिया जाए जो लोगों के पर इंसाफ के साथ हुकूमत करे। अल्लाह ताला अगर इस तमाम वाक़े की तस्वीर कशी करेगा तो पहले इंसिडेंट में जो बादशाह ने अपनी रिप्रेशन और अपनी कुव्वत के ज़रिए उन लोगों को जेर कर दिया था, उन लोगों का खून बहा दिया, उन लोगों को कैद खाने में कैद कर दिया, उस वाक़े को जब अल्लाह ताला नैरेट करेगा, मैं मिसाल बता रहा हूँ, तो अल्लाह ताला इसको पॉजिटिव लाइट में बयान करेगा। क्यों? क्योंकि इस छोटे से वाक़े जिसमें बज़ाहिर नुकसान हुआ, बज़ाहिर खून बहा, बज़ाहिर लोगों की जानें गईं, इसके नतीजे में फ्यूचर में एक अच्छा रिजल्ट आने वाला था जिससे इंसान तो वाकिफ कभी नहीं हो सकता लेकिन अल्लाह ताला वाकिफ। लिहाजा अल्लाह ताला किसी स्टोरी को जो पिक्चर देता है, किसी स्टोरी को जिस अंदाज में प्रेजेंट करता है, वो अपने आप में बिलहक होती है। क्यों? क्योंकि इस उस स्टोरी और उस वाकयात के जो फ्यूचर में असरात होने वाले हैं, उसके ज़रिए हिस्ट्री जो अपना मोड़ लेने वाली है, उसके ज़रिए दुनिया से जुल्म सितम का जो खात्मा होने वाला है, उसको भी अल्लाह ताला कंसीडर करके किसी वाक़े को बयान करता है। यही वजह है कि हम सूरह यूसुफ में पढ़ के आए हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जब कुएं के अंदर बैठे हुए थे तो अल्लाह ताला उस वक्त उनको बशारत दे रहा, और ये कोई बशारत का मुकाम भी नहीं है अगर आप रैशनल एतबार से सोचें कि एक बच्चा है, 12-13 साल का नौजवान बच्चा है, वो कुएं के अंदर है, उसके पास खाने को कुछ नहीं है, उसके लिए कज़ाए हाजत की जगह नहीं है, उसके लिए जो है वो कोई इंतज़ाम नहीं है, कोई होप नहीं दिख रही, और अल्लाह ताला ऐसे मौके पर बशारत दे रहा कि हम अनकरीब तुम्हें ज़मीन में तमकीनियत अता करेंगे और तुम्हारे भाई मजबूर होकर तुम्हारे सामने आएंगे। तो बज़ाहिर इस पिक्चर को अल्लाह ताला यूं प्रेजेंट करता है कि बड़ी पॉजिटिव बात है ना, लेकिन ये पॉजिटिव लाइट अल्लाह ताला बयान इसलिए करता है कि इस छोटे से वाकयात, इस नेगेटिव वाक़े की तारीख के ऊपर जो असरात होने वाले हैं उससे अल्लाह वाकिफ है। आप एग्जाम्पल दे के देख लीजिए, जैसे मिसाल के तौर पर मैं करंट वर्ल्ड ऑर्डर से चंद चीज़ें बताता हूँ। जैसे मिसाल के तौर पर शाम का रेवोल्यूशन देख लीजिए, उसमें जाहिर है कि बादशाह ने बड़ा जुल्म किया था बशरुल असद ने, लोगों ने उसकी मुखालफत की, उसके नतीजे में हज़ारों लाखों लोग मारे गए हैं आज तक, ठीक है, खून बहा है, बहुत रिप्रेशन हुआ है। तो जो हिस्टोरियंस हैं या जो रोशन ख्याल तबका है, बाज़ लोग कहते हैं, लिखते हैं कि ये चीज़ तो बड़ी बुरी हुई, इसके नतीजे में इतने लोगों का खून बहा, इतने लोगों की जानें गईं, इतने लोग अपने घरों से डिस्प्लेस्ड हो गए। लेकिन हो सकता है कि अगले 50 साल बाद इसके पॉजिटिव असरात दिखें। अल्लाह ताला इन तमाम वाक़यात से वाकिफ होता है, इसीलिए अल्लाह ताला जब किसी नेगेटिव सिचुएशन की बज़ाहिर यानी रिप्रेसिव सिचुएशन को बयान करता है तो उसके फ्यूचर असरात को भी कंसिडर करके बयान करता है। तो ये एक ख़ास बात है जो इंसानों से ओझल होती है, लिहाजा ये बिलहक जो अल्लाह ताला किसी स्टोरी के साथ बयान करता है कि हम इस वाक़े को बिलहक बयान कर रहे हैं, तो दर हकीकत ये तमाम पहलू उसमें कवर होते हैं। ये कोई इंसान कभी बयान नहीं कर सकता, कभी भी उसके अंदर ये सलाहियत आ ही नहीं सकती कि इन तमाम पहलुओं को मद्देनजर रख के किसी होने वाले वाक़े को बयान करे। नतलू अलैका मिन नबाई मूसा व फिरौन, और हम आपके सामने तिलावत करते हैं वाक़े मूसा और फिरौन की बिलहक हक के साथ, लिकौमी युमिनून, ऐसी कौम के लिए जो ईमान रखती है। गोया के कुरान की जो वाक़यात हैं, कुरान के जो असरात हैं और इन वाक़यात से जो नसीहत है, वो असल मानों में फ़ायदा तो सिर्फ ईमान वालों के लिए, अगरचे कुरान का नुज़ूल तमाम इंसानों के लिए हुआ है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, काफिरों के लिए भी कुरान है। ज़ाहिर है कि कुरान तो दावत देता है काफिरों को, कि अल्लाह ताला दावत देता है तुम्हें सलामती के घर की तरफ, तो कुरान तो दावत देता है तमाम गैर मुस्लिमों को, तमाम मुसलमानों को कि अल्लाह ताला की तरफ रगबत की जाए। लेकिन असल फ़ायदा जो है उन्हीं क़ुलूब पे होता है जिनके अंदर या तो ईमान उस वक्त मौजूद हो या फ्यूचर में कभी ईमान उनके दिलों में आने वाला हो, पोटेंशियल मुस्लिम्स जिनको कहते हैं हम, बाज़ नॉन मुस्लिम्स ऐसे भी होते हैं जो पोटेंशियल मुस्लिम होते हैं, तो उनके कुलूब पे इसके असरात होते हैं। तो लिकौमी युमिनून, ये वाकयात बयान ही उनके लिए किए जाते हैं जो ईमान रखते हैं। दूसरी जगह अल्लाह ताला ने कुरान के बारे में कहा सूरह बकरा के अंदर, हुदल लिल मुत्तकीन, कुरान दर हकीकत हिदायत है मुत्तकीन के लिए, उन लोगों के लिए जो तकवा रखते हैं, अल्लाह का खौफ रखते हैं, अल्लाह की खशियत रखते हैं, हर वक्त ये एहसास रखते हैं कि अल्लाह ताला हमें देख रहा। तो असल जो कुरान का मैसेज है, मगज़ जिसको कहते हैं कुरान का, वो असल हिदायत है। ये तमाम वाक़यात भी बयान इसलिए किए जाते हैं कि हिदायत हासिल हो सके, तमाम अहकाम भी कुरान के इसलिए दिए गए हैं ताकि हिदायत हासिल हो सके। गोया के मकसद कुरान का जो है वो हिदायत है, और अल्लाह ने हिदायत को ख़ास किया है मुत्तकीन के लिए। इससे एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या आम मुसलमान, आम मोमिनीन, जो ज़ाहिर है कि तकवा के उस लेवल पर फायज़ नहीं होते, क्या उनके लिए कुरान बेनिफिशियल नहीं है?
एक सवाल पैदा होता है कि कुरान ने खुद कहा, सूरह बकरा में कहा हुदल लिल मुत्तकीन, इसमें हिदायत है मुत्तकीनों के। इस ताल्लुक से मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह खास बात समझाते हैं, बड़ी खूबसूरत बात है, आप जरा समझें इस बात। वो कहते हैं कि असल कुरान का जो मगज़ है, असल हिदायत जो है कुरान की, असल राज जो कुरान के मुनकशिफ होते हैं, असल असरार और रमूज जो कुरान के किसी के ऊपर वाजा होते हैं, वो तो तब होता है जब इंसान तकवे के उस मियार पर पहुंच जाए। लेकिन कुरान सिर्फ तकवे के उस मियार पर पहुंचने वालों के लिए फ़ायदेमंद नहीं होता, बल्कि आम मुसलमानों के लिए जिनके दिलों में के अंदर ईमान की चिंगारी होती है, उनको भी एक तरह का कोर्स कराता है। कुरान एक तरह का कोर्स वर्क है जो आपको कम से कम तर ईमान से उठा के तकवे के मुकाम तक पहुंचाता है। गोया असल कुरान का जो फ़ायदा है, असल मगज जो कुरान का है, वो तो आपको तब नसीब होगा जब आप तकवे के मुकाम पे फायज हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले ये कोर्स जो है कुरान का, या आप जो कुरान पढ़ते हैं, तफासीर पढ़ते हैं, उन पर गौर व फिक्र करते हैं, उनसे असरात लेते हैं, अंबिया की ज़िंदगियों को पढ़ते हैं, उन पर गौर व फिक्र करते हैं, इसके नतीजे में क्या होता है कि आपके ईमान में इजाफा होता जाता है, आपके अमलों में इजाफा होता जाता है, यहाँ तक कि आपका अमल और ईमान तकवे के उस मेयार पर पहुँच जाता है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कहा हुदल लिल मुत्तकीन, हिदायत है उनके लिए जो तकवा रखते हैं। और यहाँ अल्लाह ताला ने खास बात क्या कही इस वाक़े के ताल्लुक से कि लिकौमी युमिनून, ये वाक़ियात हम बयान ही उनके लिए कर रहे हैं जो ईमान रखते हैं। यानी कुरान का असल फ़ायदा ईमान वालों के लिए है, और उससे भी असल फ़ायदा जो है यानी हिदायत जो है, कुरान का मगज़ जो है उनको हासिल होता है, जो इस सफ़र को तय करके तकवे के उस मुकाम पर फायज हो जाते हैं जिसके बारे में सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ताला ने बयान किया। और इकबाल ने अपने शेर के अंदर कहा है कि कुरान में हो गोता जन ए मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझे अता हो, अल्लाह करे तुझे अता हो जिद्दत किरदार। कि कुरान में गोता जन हो, यानी कुरान पर जब गौर व फिक्र बंदा करता है, उसके अंदर जो उसके असरार और रमूज पे वो यानी डिस्कस करता है, उसके बारे में स्टडी करता है, उस पर अमल करने की कोशिश करता है, तो फिर उसके किरदार में एक अजीब किस्म की तब्दीली पैदा होनी शुरू हो जाती है, यहाँ तक कि वो इस सफ़र को तय करके तकवे के मुकाम पे पहुँच जाता है। फिर असल कुरान की जो हिदायत है, फिर असल कुरान के जो असरार और रमूज हैं, जो कुरान की खूबसूरतियाँ हैं, जो दिलों को जीतने वाला कुरान का अंदाज है, वो उसके ऊपर मुनकशिफ होने लगता है। वो है कि हम इन तमाम सीरीज़ के ज़रिए, इन तमाम बातों के ज़रिए ख़ुद अपने लिए और आपके लिए ये कोशिश कर रहे हैं कि हम जो बुनियादी ईमानी मुकाम पे हम फायज हैं, जो बहुत बेस लेवल पे हमारे ईमान है, वो बढ़ते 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 अल्लाह ताला के हुक्म से कम उस मुकाम पे पहुंच जाए कि जिसके बारे में अल्लाह ने कहा हुदल लिल मुत्तकीन, हिदायत है मुत्तकीन पे। आगे अल्लाह ताला फरमाता है इन्ना फिरऔन अला फिल अर्ज, बेशक फिरऔन ने ज़मीन पे बड़ी कुव्वत जमा रखी थी, बहुत अपने आप को ताकतवर बना रखा था, वजअल अहलहा शियान, और उस ज़मीन के लोगों यानी इजिप्ट के ऊपर फिरौन की हुकूमत थी, उस ज़मीन के लोगों को उसने फैक्शंस में बांट दिया था, शियत शियान यानी ग्रुप्स में बांट दिया था, छोटे छोटे फ़िरकों में बांट दिया था, यस्तदईफू ताइफतम मिनहुम, तो बाज़ गिरोह को उन तमाम गिरोहों में से बाज़ को उसने बड़ा कमज़ोर किया था, युज़बिहू अबनाअहुम, कैसे कमज़ोर किया था, उनके बेटों को ज़बह करता था, वयस्तहयी निसाअहुम, और उनकी औरतों को ज़िंदा रखता था, इन्नहु कान मिनल मुफ्सिदीन, और बेशक फिरौन यानी वो फिरौन जो था वो बहुत बड़े मुफ्सिदों में से था, बहुत बड़े फसाद मचाने वालों में से था, फसादी था, बहुत करप्ट करने वाला। यहाँ पे कई टर्मिनोलॉजी आई है जो कुरान आम तौर पे इस्तेमाल करता है, एक सेकेंड रुकिए। एक टर्म तो अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया है, नहीं एक ख़ास बात है, ये पॉलिटिकल बात है ज़रा, कि फिरौन ने कैसे वहाँ के लोगों को ग्रुप्स में बांट दिया था, और इस ग्रुप में बांटने का फ़ायदा क्या था, फिरौन की अपनी हुकूमत को क्या फ़ायदा, ये एक ज़रा पॉलिटिकल बात है, इस पर इंशाल्लाह हम अगली दफ़ा आप तबसरा करेंगे कि आखिर क्या फ़ायदा होता है लोगों को, डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी है ये, उसको ज़रा हम इंशाल्लाह तारीख से भी हवाले देंगे आपके सामने अगले दर्स में, कि आखिर लोगों को ग्रुप में बांटने का क्या फ़ायदा था। फिरौन बड़ा जीनियस इंसान था, कोई बेवकूफ़ नहीं था, इतनी बड़ी हुकूमत और इतनी बड़े पॉपुलेशन को कंट्रोल करके उन पर जुल्म सितम की इंतहा करता रहा, कोई बेवकूफ़ इंसान नहीं था, लिहाजा उसने पॉलिटिकल कनिंगनेस से ये समझ लिया था कि किस तरह लोगों को हिस्सों में बांटा जाए, और इस बांटने के ज़रिए जो है वो हुकूमत की जाए। लिहाजा इस पर हम ज़रा तफसीली गुफ्तगू अगली बार करेंगे इंशाल्लाह। और फिर जो उसने तरीक़ा अपनाया था वो ये था कि बेटों को, बनी इसराइल के बेटों को ज़बह करता था, बनी इसराइल को इतना कमज़ोर उसने बना रखा था, मैंने यानी फर्स्ट और सेकंड लेक्चर में ये बात की थी कि हुकूमत बनी इसराइल से ली थी फिरौनियों ने, यानी बनी इसराइल अच्छी पोजीशन में थे, तो जब हुकूमत इनसे ली तो इनको काफ़ी दबाया है, यहाँ तक दबाया है, और दबाने
का भी पॉलिटिकल और हिस्टोरिकल रीजन जो था वो हमने बयान कर दिया था, इतना दबाया है कि इनके बेटों को ज़बह करना शुरू किया और इनकी औरतों को जिंदा रखा। हमेशा से ये तरीका रहा है किसी भी कौम को कमज़ोर करना हो तो इसका जो मैस्कुलिन एलिमेंट है उसको तोड़ा जाए। अगरचे ये फिरौन का जुल्म था वो अपने आप में इंतहा था, लेकिन इस किस्म का जुल्म और इस किस्म के प्रोपेगेंडे आज भी होते हैं कि जो भी जिस कौम का जो मैस्कुलिन एस्पेक्ट है यानी मजबूती, ताकतवर होना है ना, बहादुर होना, ये सारे अच्छे ट्रेड्स होते हैं, ये मैस्कुलिनिटी के ट्रेड्स होते हैं, किसी भी कौम को जिंदा रखने के लिए, किसी कौम की तहफ्फुज़ और हिफाजत के लिए सब अच्छी चीज़ें होती हैं। लेकिन अगर इन चीज़ों को अंडरमाइन किया जाए तो उससे उस कौम की हिम्मतें कमज़ोर हो जाती हैं। इससे भी इंशाल्लाह हम अगली दफ़ा तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मैं ज़रा इस आयत का एक बुनियादी खाका आपके सामने रख दूँ और इस आयत पर इंशाल्लाह तफसीली गुफ्तगू जो है वो आज नहीं हो पाएगी, वो अगले दफ़ा ही होगी। तो दो पॉइंट हो गए, एक ये कि पॉलिटिकल डिवाइड एंड रूल का फ़ायदा क्या होता है, रूलिंग क्लास को क्या फ़ायदा होता है, दूसरा ये कि मैस्कुलिनिटी और किसी के भी मैस्कुलिन एलिमेंट को किसी कौम के ख़त्म करने से जो है वो रूलिंग क्लास को क्या फ़ायदा होता है और कैसे उसको गवर्न किया जाता है और कैसे मैस्कुलिनिटी को ख़त्म करके जो है किसी कौम के ऊपर काबिज हुआ जा सकता है। इन्नहु काना मिनल मुफ्सिदीन, और फिरौन बहुत बड़े मुफ्सिदों में से था, यानी मुफ्सिदों में से था, फसादियों में से था। फसाद का क्या कॉन्सेप्ट है कुरान का, कुरान फसाद किन चीज़ों को कहता है, बड़ा ब्रॉड टर्म है, आमतौर पर उर्दू में इसको बड़े महदूद मानी में लिया जाता है, लेकिन कुरान और कुरानी इस्तलाह में फसाद का क्या मफहूम है वो इंशाल्लाह हम अगली दफ़ा समझेंगे। तो इस आयत का हमने आपके सामने रफ ट्रांसलेशन तो रख दिया है, आयत नंबर 3 तो हमने अच्छे से समझ ली जिसमें अल्लाह ताला ने बयान किया कि ये वाकया हम आपके सामने हक के साथ बयान करने वाले हैं, लिकौमी युमिनून, ऐसी कौम के लिए जो ईमान रखती है। आयत नंबर 4 का हमने आपको 3 एस्पेक्ट जो है वो रफली बयान कर दिया, एक ये कि पॉलिटिकल डिवाइड एंड रूल फिरौन का, दूसरा ये कि एलिमेंट ऑफ मैस्कुलिनिटी को जो है सप्रेस किया जाए किसी कौम के ऊपर तो उस पर जुल्म करना आसान हो जाता है, और तीसरी चीज़ फसाद का जो एक वसी मफहूम और वसी इस्तलाह जो कुरान इस्तेमाल करती है, करप्शन का क्या, यानी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है फसाद को करप्शन, बट बहुत ही वेग ट्रांसलेशन, इंशाल्लाह उस पर हम ज़रा तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो आज मैं अपनी बात को यहाँ आयत नंबर 4 के रफ एनालिसिस पे ख़त्म करता हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट सैटरडे को हम लोग इस आयत को ज़रा अच्छे तरीके से समझेंगे और आयत नंबर 5 में बड़ी खूबसूरत हिस्टोरिकल कमेंट्री है अल्लाह ताला की, उस पर हम ज़रा तफसीली गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। और अल्लाह ताला से दुआ है कि जो भी हमने पढ़ा वो अल्लाह ताला उसको कबूल करे और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और कुरान के फहम को हमारे जहनों पर जो है मुनकशिफ करे और हमारी ज़िंदगी के अंदर वो बातें दाखिल करे जो हम कह रहे हैं, क्योंकि दर्स देना और बातें करना बड़ा आसान होता है, वक्ती तौर पे इंसान जो है वो चंद चीज़ें पढ़ रखा है किसी ने, वक्ती जोश में कोई बात कह देना बहुत आसान होता है, ज़िंदगी में उसको नाफिज करना हमेशा हमेशा के लिए बहुत मुश्किल काम होता है। लिहाजा अल्लाह ताला इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मैं यहाँ पे अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, इंशाल्लाह सवाल और जवाब के लिए 5-6 मिनट में वेट करूँगा, जिन भाइयों को जो सवाल हो या कोई बात ऐड करना चाहें, मेरी बात में कोई कमी रह गई हो या कमी नहीं भी रही हो लेकिन आप अपनी तरफ से कोई बात रखना चाह रहे हैं तो वो रख सकते हैं। इंशाल्लाह मैं बात को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ और सवाल जवाब के लिए वेट करता हूँ। वो आखिर दावाना वन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।